السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ما بعد قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفقه ونفسه إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون روى الترمذي عن أبي ذر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن ذكره الألباني في صحيح الجامع. کل جمعہ کا دن ہے, آپ لوگ انشاءاللہ کل خطبہ سنیں گے, لیکن اس کے باوجود بھی ماشاءاللہ وجے واڑا کی اس ذوالنورین مسجد میں آپ لوگوں کو دیکھ کر جو ہے فخر بھی ہوتا ہے, رشک بھی ہوتا ہے کہ آپ علماء کی قدر بھی کرتے ہیں اور باہر سے کوئی عالم آتا ہے تو اس کے علم سے فائدہ بھی اٹھاتے ہیں. یہی ہر اہل حدیث مسجد کا الحمدللہ یہ ماحول ہے, اور امت کے دوسرے طبقات کو بھی ایسے ہی حقیقی عالم دین آتے ہیں تو اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے. میں ایک بات کی وضاحت کر دینا سمجھتا ہوں. یہ ہاتھ میں آپ میرے پیپر دیکھ رہے ہیں, اس کو دیکھ کر کچھ لوگوں کو تشویش ہو جاتی ہے, کیا مولوی صاحب پیپر لے کو آئے نا, بڑے ہوئے علماء آتے ہنچ بولتے نا. یاد رکھیے یہ پیپر لینے کے فائدے ہیں, میں اس کے بغیر بول سکتا ہوں, لیکن ہم نے دیکھا مکہ مدینہ میں خطبہ ہوتا ہے ساتھ میں پیپر ہوتا ہے. اب لوگ کیا سمجھتے ہیں, حکومت خطبہ لے کو دیتی وہ انہوں بولتے ہیں, غلط بات ہے یہ. اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے, ہم ٹاپک سے ہٹتے نہیں, اور دوسرا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ قرآن کی آیتیں صحیح پڑھ سکتے, حدیث صحیح پڑھ سکتے, اور تیسرا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ہم جو بات بولنا چاہتے ہیں وہ بول سکے. کبھی کبھی کیا ہوتا ہے, میرا اپنا بلال صاحب سب غور سے سنیے, کبھی ایسے ہوتا ہے ہم تخریر کرتے رہتے ہیں تو لوگوں کے ذہن چہروں کو دیکھ کر ہمیں کچھ واقعات یاد آ جاتے ہیں, وہ صحیح بھی ہو سکتے غلط بھی ہو سکتے. ہم جوش میں آ کے بول گئے تو کیا ہوتا ہے, بعد میں لوگوں کو مارا کھانا پڑتا ہے. تو اسی لیے میں آپ سے گزارش کرتا ہوں, پیپر لینے والا عالم انہیں کم عالم ہے سمجھ سمجھو. اور اللہ تعالیٰ علماء کو ماشاءاللہ الگ الگ انداز سے پیدا کرے. ایک مثال دے کے اپنی بات کو آگے بڑھاتے ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کے علماء کو چاند سے تشبیہ دی. کیا چاند ہمیشہ چودھویں رات کا رہتا؟ نہیں رہتا, چاند الگ الگ رہتا. علماء تین باتیں بتاتے اس میں. دیکھو چاند کی روشنی اپنی نہیں, تو ہر عالم کا علم اپنا نہیں, دوسروں سے لیا ہوا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ چاند گھٹتا بڑھتا ہے تو امت کے علماء کا علم ہی گھٹتا بڑھتا رہتا ہے. سب سفیر مبارک پوری نہیں ہو جاتے, سب داؤد راز نہیں ہوتے, سب عبدالعظیم نہیں ہو جاتے, الگ الگ کیٹیگری کے ہوتے ہیں. اور تیسری بات اس میں یہ بتائی گئی, جیسے سورج چاند ستارے آسمان کی زینت ہیں تو علماء زمین کی زینت ہیں. ماشاءاللہ دیکھو صرف تین باتوں میں, صرف چاند سے تشبیہ دی امت کے علماء کو, تین باتیں آپ کے سامنے بتائیں. تو جیسا کہ اس مسجد کے امام صاحب بلال عمری حفظہ اللہ نے بتایا, بھائی چارگی, محبت, اخوت, آپس میں ہمیں مل کر کیسے رہنا چاہیے, انشاءاللہ وہ باتیں بتائیں گے. لیکن ایک چیز کی وضاحت میں کر دینا مناسب سمجھتا ہوں, یہ بھائی چارہ صرف مسلمانوں کے ساتھ ہی نہیں, اسلام تو یہ بتاتا ہے کہ جو بھی انسان کی شکل میں آپ کو نظر آتا اس کے ساتھ حسن اخلاق اور حسن سلوک کی اللہ تعالی ہمیں تعلیم دیتا ہے. تو سب سے پہلے ہندوستان کے ماحول کے حساب سے دیکھ رہے ہیں, ہر جگہ مسلم غیر مسلموں کو لڑانے کی کوشش کی جا رہی ہے, ایسے ماحول میں ہمیں کیا کرنا چاہیے. اس کے بعد ہم آئیں گے کہ مسلمانوں کے درمیان میں محبت سے رہنا ہو تو کیا کرنا, اور دس کے آخر میں ہم آپ کے سامنے یہ بتائیں گے یہ آپس میں مسلمانوں کی محبت کیوں ختم ہوتی ہے, دشمنی کیوں آتی ہے, اس اسباب پر انشاءاللہ میرا درس ختم ہوگا. سب سے پہلے میں نے آپ کے سامنے سورہ حجرات کی ایک آیت پڑھی. سورہ حجرات جانتے ہیں مدنی دور کی صورت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے معاشرے میں, ایک سوسائٹی میں, سماج میں محبت کیسا ہونا بولے تو اللہ نے اس صورت میں بتایا. کیسے؟ جس سوسائٹی میں اللہ کی بات مانی جاتی ہے, رسول اللہ کی بات مانی جاتی ہے, حدیث پر عمل ہوتا ہے, وہ معاشرے میں ماشاءاللہ محبت ہوتی ہے. میں آپ سے پوچھتا ہوں, آج مسلمانوں میں کتنی تحریک تنظیم جماعتیں پیدا ہو گئیں؟ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھے یہ؟ نہیں تھے. جب نہیں تھے تو ماشاءاللہ کیسے تھے, اللہ اکبر, سیسا پلائی ہوئے دیوار کی طرح رہتے تھے حضرات صحابہ کرام. کیا کیا مثالیں میں دوں آپ کو, اگر وہی عقیدہ وہی سوچ اگر ہمارے اندر بھی آ جائے ماشاءاللہ ہم اپنے معاشرے کو بھی ہم کیا کر سکتے ہیں, محبت سے بھر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ اس صورت میں فرماتا ہے تمام مومن آپس میں بھائی بھائی ہیں,
खाला का बेटा, चाचा का बेटा, तैबा का बेटा, ये रिश्ता खूनी रिश्ता बोलते इसे। मगर अमेरिका के गोरे को अफ्रीका के काले से जो रिश्ता होता है वो ईमान का रिश्ता है। अब देखिए फ़लस्तीन में हालात ख़राब हैं, उनके दुख दर्द को हमें महसूस करना चाहिए। कैसे? अबुल कलाम आज़ाद रहिमहुल्लाह एक मरतबा इंडिया से, बड़ा तारीख़ी वाक़या, एक मरतबा इंडिया से डॉक्टरों की एक टीम इलाज करने के लिए तुर्की जा रही थी। उस वक्त अबुल कलाम आज़ाद रहिमहुल्लाह ने डॉक्टरों की टीम को जमा किया और डॉक्टर की टीम को कैसा समझाया मालूम? अरे डॉक्टरों की टीम, तुम मुल्क मुद्दे है, तुम सरजमीन तुर्क पर उतर रहे हो जा कर के, याद रखो वहाँ जाकर वहाँ के ज़ख्मों पर मरहम रखना। और बोले याद रखो, अगर किसी, ये जुमला तो हमेशा हर मुसलमान को याद होना, याद हो जाना जुमला कैसा है, अगर किसी भी तुर्की के मुसलमान के पैर में काटा भी चुभे उसकी चुभन हर मुसलमान को अपने दिल में महसूस करना चाहिए। क्या जुमला है देखो। तो इससे क्या मालूम होता है, कहीं भी मुसलमान मारे जाएं दुनिया में वो दुख हमें होना चाहिए। उसी दुख का एक क्या है, इजहार है कुनूत नाजिला, जैसा कि बताया जा रहा है कि फजर में पढ़ो। ये पढ़ो क्या है, हमें दूसरों के दुख दर्द को महसूस करके माशाल्लाह उनके हक में हम दुआएं करते हैं। एक हदीस मैंने आपके सामने पढ़ी, ये हदीस जो है अरबईन नवावी में मौजूद है। हज़रत अबू ज़र ग़िफ़ारी रज़ी अल्लाह अन्हु से रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीन बातें की, आपने उनको तीन बातों की वसीयत फरमाई। वो क्या था? सबसे पहले कहा इत्तक़िल्लाह हैसुमा कुन, तुम जहाँ कहीं रहो अल्लाह से डरते रहो। ये ऐसी वसीयत है, अगर हम इसको पकड़ लेना तो बंदा ज़मीन के किसी भी हिस्से में जाकर गुनाह नहीं करेगा। इसी तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरी बात कही, कहा वतबी सैयतल हसन तमहुहा, बोले नेकी बुराई के बाद नेकी कर लो। कैसे? मस्जिद को आते हुए रास्ते में किसी गुनाह का काम हो गया, जब आप वजू करते हैं ना तो अल्लाह के नबी ने फरमाया जितने छोटे गुनाह होते हैं वजू के साथ झड़ जाते हैं, बल्कि आपने ये भी कहा कि नाखून के नीचे जो गुनाह होता है वो भी झड़ जाता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाते जब आप रुकू करते सजदा करते ये रुकू करे तो ये हाथ के गुनाह झड़ जाते हैं, माशाल्लाह सजदा करें तो आपके कंधों पर जो सर के गुनाह हैं वो भी झड़ जाते हैं। गोया आप क्या कर रहे हैं, रुकू कर रहे हैं, सजदा कर रहे, तो जैसे आप अपने हाथों को सर को जमीन पे नहीं रख रहे हैं, रखने के साथ माशाल्लाह आपके गुनाह भी झड़ जाते हैं। और अल्लाह तबारक तआला कुरान की आयतों में बता है, देखो ये इस्लाम सबका है, ये कुरान सबका है, ये नबी किसके हैं, मुसलमानों के, सबके हैं, सबके हैं। इसीलिए अल्लाह ने कहा वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल आलमीन। और कुरान सबके लिए क्या दलील है, कुरान में देखो कितनी जगह कहा गया या अय्युहन नास, ऐ लोगो, अल्लाह ने ये नहीं बोला ऐ मोमिनो, बहुत जगह आया, मगर ये भी आया ऐ मोमिनो, इसके साथ ऐ इंसानो, या अय्युहन नास उत्तकू रब्बकुम, या अय्युहन नास। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी सिर्फ हमारे पैगम्बर ना, सबके पैगम्बर वो। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आयत उतरी, कुल या अय्युहन नास इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम जमीआ, यानी मैं तुम्हारे लिए रसूल हूँ जिन्नात के लिए, सबके लिए। एक बात आपको बोलता हूँ सुनिए, इस वक्त दुनिया में जितने इंसान हैं ये सब नबी की उम्मत हैं। ताज्जुब लगेगा कैसे, काफिर भी नबी की उम्मत होता क्या, यहूदी भी नबी की उम्मत होता क्या? बल्कि मैं तो कहता हूँ क़यामत तक जितने इंसान इस दुनिया में पैदा होंगे सब नबी की उम्मत हैं। क्यों? इसलिए कि हमारे में उनमें फ़र्क ये है कि हम नबी पर ईमान लाए, हमने आपकी नबूवत को, रहमत को क्या किया, कबूल किया। मगर जो लोग नज़र आ रहे हैं वो नबी की उम्मत तो ना, मगर किसको कबूल नहीं किए, नबी की नबूवत को कबूल नहीं करे, नबी की रहमत को कबूल नहीं करे, इसीलिए वो गैर मुस्लिम तरह नज़र आते हैं। लिहाजा इंसान की शक्ल में कोई भी नज़र आए, मैं आपको ये बात बताता हूँ क्या है, हनफी हो, शाफी हो, हम्बली हो, मालिकी हो, बिद्दती हो, कोई भी हो, अगर इंसान की शक्ल में नज़र आता है तो हमें उसके साथ अच्छे अंदाज से पेश आना चाहिए। हम देखते हैं बाज़ आले हदीसों सलफियों को दूसरे मसलक का तो गिरा के देखते नहीं, ये भाईचारे के ख़िलाफ़ है। ये कोई भी आदमी नज़र आता वो कट्टर है, कोई भी है, मगर हम, अब मैं आपको बताता हूँ, तकरीबन आज से एक 15-20 साल पहले इराक़ में लोगों को मारा जा रहा था, कुर्द, और इराक़ में पूरे हनफी रहते हैं। तो उस वक्त बताया गया, तो एक सलफ़ी भाई को मैंने ये कहते हुए सुना, अरे हनफिया मारा गया तो हमने क्या हुआ भाई, अल्लाह अकबर। ये भाईचारे के ख़िलाफ़ है ये। कोई भी इंसान किसी भी मकतब फ़िक्र का हो, कोई भी हो, उससे अच्छे अंदाज से पेश आना, ख़ुद ये क्या है, भाईचारगी है। और अल्लाह तबारक व तआला सूरह हुजरात में ये भी फरमाता है, या अय्युहन नास इन्ना खलक़नाकुम मिन ज़करिन व उन्सा, ऐ लोगो, मैंने तुमको पैदा किया है एक मर्द औरत से,
जैसे हम पैदा हुए वैसे काफिर भी गैर यहूदी सब पैदा हुए, मगर हर एक से अच्छे अंदाज से पेश आना चाहिए और अल्लाह के पास मुत्तकी इंसान को ही इज्जत मिलती है। अब देखो हम हिंदुस्तान के जिस माहौल में गुजर रहे हैं, हमारा ये माहौल मक्के के माहौल की तरह है। देखते हैं ना अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माइनॉरिटीज़ में थे, हम यहाँ कितने फ़ीसद हैं हिंदुस्तान में, बोल सकते हैं 18, बस बोलते हैं 14, बस बोलते हैं 18 मुसलमान उतने हैं। हाँ तो हम इतने फ़ीसद में हैं, वो लोग गैर मुस्लिमों की कसरत देखो 80% ज़्यादा हैं। मक्के में वैसे ही था, हज़रत साहबा बोलते शुरू में तो 5 लोग थे, 5 में से 2 एक ग़ुलाम 2 औरतें मर्द, मगर माशाअल्लाह रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो आपने इंसानों को इंसान बनाया, यानी तौहीद परस बनाया, बाद में वो आपने इंसान को इंसान बनाया। वो आयत जो बिलाल साहब ने पढ़ी, वो आयत में वही बताया जा रहा है, ईमान वालों अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ो, कुरान को मजबूती से पकड़ो। नबी के दुनिया में आने से पहले ये दुनिया नहीं थी, जंगल थी। अल्फाज पे गौर कर रहे हैं आप, जंगल थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आकर जिस्मों को जिस्मों से नहीं जोड़ा, आपने दिलों को दिलों से सबसे पहले जोड़ा। यही बात तो उलमा बोलते हैं, दूसरों से हाथ तो मिलता है आज हमारा, मगर दिल मिलता नहीं है। याद रखो दूसरों से मिले तो अपना हाथ मिलने से पहले क्या मिलना, दिल मिलना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह सबसे बड़ा इनकलाब था। सालहा साल हज़ारों हज़ारों साल होने वाली जंगों का खातिमा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी मोहब्बत के ज़रिए किया। और आप मक्के में थे ना, आप देखते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे पेश आते थे। वो कैसा है मसला, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहली मर्तबा वही से घबरा कर परेशान आए। हज़रत खदीजा ने क्या कहा, क्या कहा, अय अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको डरने की ज़रूरत नहीं, क्यों, इसलिए कि आप हर एक का बोझ उठाते हैं, उसे मुसलमानों का जिक्र नहीं, हर एक का बोझ उठाते हैं। और अल्लाह के नबी के अखलाक तो ऐसे आपको अमानतदार और सादिक बल्कि पुकारते थे, जानते ना सच्चे भी थे अमानतदार भी थे, बल्कि कुफ्फार मक्का अल्लाह के नबी के अखलाक से इतने मुतासिर आपके पास लाकर जो है अमानतें रखते थे। जब हिजरत का मौका आया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बिस्तर पर अली को सुला कर जा रहे, तो आप अली से बोलते अय अली, देखो अय अली ये जुमले देखो, जैसे अल्लाह के नबी मक्के में रहकर आपने भाईचारा करके लोगों के दिलों को जीतकर आपने उनकी जो है अखलाक से अपना दिल जीता, वही काम हिंदुस्तान में हमें मुसलमानों करना चाहिए। हर तली ने आपसे क्या फरमाया, अय अली देखो जिन जिन की अमानतें हैं सबको नाम लेके मुकम्मत पर लौटा दो। अली क्या करते थे माशाल्लाह, रात भर चलते छुप करके, हिजरत करना है, दिन भर मक्के की गलियों में जाकर ऐलान करते, जिस किसी ने भी रसूलुल्लाह के पास अमानत रखी है वो अमानत अपनी नशानी देकर वापस लेकर चले जाए। अब मैं पूछता हूं आपसे, हिंदुस्तान की आजादी के बाद 70 साल हुए, कब हमने अपने गैर मुस्लिमों के दिलों को जीतने की कोशिश की? अल्हम्दुलिल्लाह हुआ, कोविड के मौके पर ऐसे ऐसे मनाजिर देखने को मिले, हिंदुस्तानी ब्रदरान वतन को मालूम हो गया कि हिंदुस्तानी मुसलमान हिंदुस्तान के लिए बड़े सरमाए से कम नहीं है। आप जानते हैं कई जगह हुआ, चेन्नई में सैलाब आया, इधर सैलाब आया, माशाल्लाह गैर मुस्लिमों को लाकर अपने मस्जिदों में सुलाए, आप खाना दिए, ये सब क्या है, भाईचारा की तरफ मुकम्मल तौर पर इशारा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसानियत की बड़ी खिदमत करते। और ये बात याद रखो आप, भाईचारे का मतलब हमारा कलीमा गो भाई कोई भी है, किसी भी मजहब का है मसलक का है, हमें ना देखना, इंसान को देखना। देखो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने तकरीबन 1 लाख से ज़ायद सहाबा हैं, अल्लाह के नबी ऊँटनी की पीठ पर बैठ रहे हैं, वहाँ खड़े होकर आपने भाईचारे को फ़रोग देने के बारे में क्या फरमाया, यह हदीस है, या यूहन्नास इन रब्बकुम वाहिद, ऐ लोगों तुम्हारा रब एक है। अब गैर मुस्लिम भी हमारा भाई है, मैं बोलता हूँ कैसे भाई, जैसे मेरा बाप आदम है उसका बाप भी आदम है, मेरी माँ हव्वा है उसकी अम्मा भी कौन है, हवा है। लिहाजा इस एतबार से दुनिया के हर मुसलमान हमारे लिए क्या हुए, भाई हुए। किस एतबार से, ईमानी एतबार से, नसब के एतबार से, ख़ानदान के एतबार से वो हमारा भाई होता है। तो अल्लाह की नबी ने फरमाया, ऐ लोगो तुम्हारा रब एक, तुम्हारा बाप भी एक हैं, देखो। और किसी अरबी को अजमी पर और किसी अजमी को अरबी में फोकियत नहीं है, और किसी काले को गोरे पर और गोरे को काले पर इज्जत नहीं सिवाय मुत्तकी के। अल्लाह की शान भी कैसे देखिए आप, बुखारी मुस्लिम अबू दाऊद तिर्मिज़ी नसाई इब्ने माजा, यह हदीस के 6 किताबें हैं। अल्लाह की शान ऐसी है, अल्लाह ताला हदीस की हिफाजत के लिए अरब में से उलमा को पैदा ना किया, पूरे अजम में। बुखारी देखो, मुस्लिम अबू दाऊद तिर्मिज़ी नसाई इब्ने माजा, ये 6 किताबें लिखने वाले पूरे अजम,
अल्लाह अकबर। अल्लाह तबारक ताला कैसे उठाता देखो, और अल्लाह ताला अल्लाह के नबी हरीज फरमाते हैं लोगों काले को गोरे को देखकर हमें नहीं करना चाहिए। हमें क्या होता आप देखेंगे अमेरिका वगैरह में आज से कई दिन पहले कबाइल की जंग होती है, गोरे काले को मारते, काले गोरे को मारते। ये फ़र्क मिटाने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए। सहाबा में देखो आप बता सकते कौन तो भी गोरा काले को गाली दिया या काला गोरे को गाली दिया। एक वाकया पेश आया मगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अच्छे अंदाज़ों से सुलझाया। क्या हुआ, हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु एक काले कलोटे हबशा से आए हुए ग़ुलाम जानते हैं, और अबू ज़र जो थे वो माशाल्लाह शायद सफ़ेद थे किस दिन मालूम। एक दिन क्या बोल डाले हज़रत अबू ज़र किन को, बिलाल को, तो काली लौंडी का बेटा है यानी तेरी अम्मा काली है। ये जुमला सुनना था अबू ज़र को बड़ा दुख हुआ, क्या इन्हों ईमान ला को उनके दिल में ईमान नहीं बैठा, मेरा दिल हालांकि ईमान से मुनव्वर है मुझे इन्हों काली लौंडी का बेटा बोलते ही ना तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इधर शिकायत करें। तो अल्लाह के नबी ने बिलाल को बुलाकर कुछ भी नहीं कहा, आपने डिफेंस करते हुए अबू ज़र से कहा, अरे अबू ज़र तुम इस्लाम तो ला चुके मगर तुम्हारे अंदर जाहिलियत का असर है। अल्लाह अकबर, इतना बोलना था हज़रत अबू ज़र को अपने गुनाह का एहसास हो गया। अल्लाह अकबर, माफ़ी भी कैसे मांगते थे, यहाँ तक का जिक्र बुखारी में है लेकिन दूसरी कुतुब अहादीस कुतुब सीरत को मिलाएंगे वाक़ ऐसे बनता है। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु के दिल को तकलीफ़ पहुँचाई, किसने, अबू ज़र ने। हमारे पास क्या करते हैं हम लोग, एक दूसरे को तकलीफ़ पहुँचा दूसरे के पास बोल लग फिरते। साहबा वैसे नहीं थे, अब उनको दिल को जो है दुख दुख दर्द हुआ तो अबू ज़र रज़ी अल्लाह अन्हु सीधे बिलाल घर जाते हैं। बिलाल के घर को जाकर बोलते बिलाल देखो ये अपना मैं, ये देखते ना ये गाल, ये जो गाल है मैं ज़मीन पर रखता हूँ, मैं तुम ना काली औरत का बेटा बोला, तुम्हें क्या करो मालूम, अपना पैर मेरे गाल पे रखो, तुम्हें जब तक तुम्हें नहीं रखते मैं तुम ना माफ़ करे बल्कि नहीं बोलता, इतना करो। अल्लाह अकबर, आज का शायद कोई आदमी होता तो रख देता मगर वैसे नहीं थे। बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु क्या बोले मालूम, अबू ज़र तुम्हें गुनाह का एहसास हुआ सही है मगर जो जिस तुम गाल को अल्लाह के सामने तुम रखते ना मैं उस पर पैर नहीं रख सकता। अल्लाह अकबर, क्या है देखो ये गाल हमें रखते ज़मीन पर अल्लाह के माध्यम से सामने टेकते तो ये माफ़ी मांगने का अंदाज़ कैसे है देखो, ऐसे ही हमें अंदर होना चाहिए। और ये बात याद रखते हैं ख़वातीन भी हैं हमारे पास, क्या होता है ख़ानदानों में मतलब छोटी छोटी बात को बड़ा बनाते हैं, मस्जिद में होता है ये, इमाम क्या तो छोटी गलती करे बड़ा बनाओ निकालते उसे। मैं आपको एक वाक़ बताता हूँ, हैदराबाद की एक मस्जिद में एक इमाम 15 साल से माशाल्लाह खिदमत कर रहे थे, एक छोटे से मसले को लेकर मस्जिद वालों ने निकाला। क्या मसला था आप ज़रा गौर से सुनिए, क्या मसला था, उन्होंने बोलते हैं उलुल अज़म पैगंबर 5 हैं, इन्हों बोलते हैं 3 हैं, हालांकि इस मसले को लेकर मतलब शायद वो मसला मस्जिद के जिम्मेदारों को भी समझ में नहीं आया होगा, उन्होंने कैसे 5 बोलते हैं उसे कैसे 3 बोलते हैं, इस मसले को लेकर निकाल दिए। हालांकि उस मस्जिद में उन्होंने बुलुल मराम पढ़ाते थे, कुरान का दर्स देते, बच्चों को पढ़ाते थे, मगर आज क्या हुआ निकल गए मस्जिद से। तो लिहाजा इस तरीके से हमें क्या है सब्र तहम्मुल बर्दाश्त करने से ही मुकम्मल तौर पर क्या होते हैं हम जो है भाईचारगी को मुकम्मल तौर पर कायम रख सकते हैं। इस वक्त में करने का एक सबसे अच्छा काम यह है कि हम बरादरान वतन का दिल जीतने की मुकम्मल तौर पर कोशिश करें। देखो अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु मक्के से निकल कर जा रहे हैं, बोले तुम लोग हमारा जिया हराम कर डाले, उतना तकलीफ़ दे रहे तुम्हें। तो वो इब्न दुगुन्ना एक सरदार था मक्के का, उन्हें क्या बोला अबू बकर का हाथ पकड़ लिया, अबू बकर तुम तो मक्के के बेहतरीन इंसान हो, आओ तुम मेरे साथ, तुमको कोई निकाल भी नहीं सकता, तुम अपनी मर्जी से जा भी नहीं सकते। अल्लाह अकबर, ये तो इस तरीके से हमें हर एक के साथ अच्छे अंदाज से पेश आना चाहिए। खुदूसन हम देखते हैं जहां चंद लोग जमा हुए वहां लड़ाई शुरू होती है, होटल में चाय पीने गए जर्रा हटो खड़ो बोले तो तुम्हारे बाबा की होटल क्या शुरू मर्डर, कंडक्टर से उलझना, यानी हम देखते हैं यानी क्या है भाईचारा की हर जगह होना चाहिए। आप बस में गए एक बुड्ढी के हाथ सब ऐसे हदरते हैं, उसको देख लगो भी ऐसे बैठते उन्हें कहा हमने देख को सीट छोड़ो बोलती कि हमारे पूरे अखलाक गैर मुस्लिमों में आते हैं, गैर मुस्लिम उठ जाता हम मुसलमान नहीं। ये भाईचारा की यही है कि हम दूसरों के दुख दर्द को महसूस करने के मुकम्मल तौर पर कोशिश करें। अल्लाह के नबी ने तो यही फरमाया उम्मत मुस्लिमा की मिसाल एक जिस्म जान की तरह है। मैं आपसे पूछता हूँ अगर पीछे के हिस्से में इंजेक्शन डाले तो आपकी आंख में आंसू आते नहीं आते, चुमटी काटे तो क्या होता अल्लाह हाँ ऐसा
पूरी उम्मत मुस्लिमा एक जिस्म की तरह है। अगर कांत भी तकलीफ हुई तो हमें उसका एहसास करना चाहिए, वो चाहे अमेरिका का गोरा हो, अफ्रीका का काला हो, जापान का हो, कहीं भी हो, मोमिन मोमिन होता है। आप देखें केरला वालों को, जबान का बोलने वाला मिल गया तो बस जबान की बुनियाद पर उन्हें अलग हो जाता। ये ऐसा छोना पूरी उम्मत मुस्लिमा केरला वालों की तरह होना, सिर्फ वो केरला की जबान बोल के अलग हो गया तो नहीं। तो इस तरीके से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माशाअल्लाह आपके बेअसत का मकसद क्या था, आप दिलों को जोड़ने के लिए आए थे, आप दुनिया में मोहब्बत का पैगाम देने के लिए आए, आप भाईचारा की क्या होती है, मोहब्बत में कैसे रहना, मिलकर कैसे रहना, वो करने के लिए आए थे। जैसा कि मैंने कहा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो आपने भाई को भाई बना दिया माशाअल्लाह। आपको बताता हूँ एक बात, आप एक आदमी को 100 रुपये दे रहे हैं, क्या बोला तो दिल जीतने के वास्ते, एक तरफ ये, दूसरी तरफ क्या है, आप और एक आदमी क्या कर रहा है, कैरेक्टर से अखलाक जीत रहा है। आप लोग ये बताओ पैसों के ज़रिए दिल जीता जा सकता है या अखलाक के ज़रिए? पैसे से, अखलाक से, पैसे से आधे घंटे तक, पैसे ख़त्म होने तक ही, लेकिन अखलाक से बोले मारा भी तो अखलाक की तलवार से मारा, ये हदीस भी आती है। याद रखो तुम लोगों के दिलों को मालों के ज़रिए जीत नहीं सकते। इलेक्शन के मौके पर पैसे तकसीम किए जाते हैं, कितने दिन के, इलेक्शन के दिन तक बस, लेकिन जो आदमी अखलाक से दिल जीतता उन्हें माशाल्लाह। देखो मोहम्मद बिन कासिम ताइफ से आए थे, ताइफ कहाँ है, अल्लाहु अकबर, जब फातह सिंध बनकर आए तो मुसलमान मुसलमान गैर मुस्लिम भी वो जा रहे तो रो रहे हैं, तारीख में है मोहम्मद बिन कासिम के पुतले बनाकर लोग उसे पूछते थे, अल्लाहु अकबर, ऐसे दिल जीते मुकम्मल तौर पर। तो इस तरीके से ये बात याद रखो, अल्लाह फरमाता है सूरह अनफाल में, बदर का जहाँ जिक्र हुआ, बदर में सहाबा अकरम क्यों कामयाब हुए, ईमान, दूसरा यह कि दिलों में मोहब्बत थी, अल्लाह ताला ने उनको जिस्म जान बना दिया था। लिहाजा याद रखो पैसों से मादी वसाइल से दिलों में मोहब्बत पैदा नहीं होती। क्या होता है, अल्लाह तबारक व ताला मोहब्बत डालता है तो उसका बड़ा सबब है, उसकी एक मिसाल देता हूं मैं आपको। देखो मालदार जो रिश्तेदार रहते हमेशा गरीबों से दूर रहते, अगर माल मोहब्बत पैदा करता तो मालदार रिश्तेदार भी गरीब गरीब सर क्या ना मिलकर रहे ना, मगर क्या करता हूँ उन्हें। देखो हमारे घरों में कहते कहते सुलूक होता है, अगर गरीब के बच्चे रहे तो मालदार अपने बच्चों को सिखाते, देखो बेटे उन्हें तुम्हारे मामू का बेटा, तायमा का बेटा, उन्हें पैसे लेने आया तो ऊपर से डालो पैसे, तुम्हारा हाथ उसके हाथ को नहीं लगना, हमें इस तरबियत दे रहे हैं। हमारे घरों पर फुकरा आते हैं, उनके मोहब्बत करना चाहिए नहीं करना चाहिए, हम ऐसे ही अंदाज से झिड़काते हैं, बात करते हैं, बड़ गलत है। सुफियान सऊदी रहीमुल्लाह के बारे में आता है, कभी फ़कीर आता बोलते हैं तुम्हारा आना वेलकम हो, कौन तो भी फ़कीर देखे बोलेंगे वेलकम, कहीं को बोले मालूम, बोलते थे अल्लाह ताला ने तुमको मेरे दरवाजे पर भेजा है, क्यों, उसकी वजह यह है कि मैं तुमको पैसे दूंगा तो तुम्हारे ऊपर खर्च करने की वजह से मेरे अल्लाह ताला गुनाह को धो देगा। इसीलिए माशाअल्लाह वो फ़ुकरा के मुकम्मल तौर पर जो है क्या करते थे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये करते थे। इसी तरीके से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा सहाबा इकराम क्या है माल दिए कुछ लोगों को, हजरत सहाबा इकराम बोले मरते मतलब लड़ते वक्त हमारी तलवारें याद आती हैं, मगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माल उनको दिए। अल्लाह के नबी समझे मेरे होते हुए इनको मेरा वजूद और उसी तरीके से मेरी तरफ से इन पर जो एहसानात हुए उसको भूल रहे हैं। अल्लाह के नबी उन बुजुर्ग सहाबा को अलग से बुलाए, आप बोले अय अंसार की जमात तुम गुमराह थे, अल्लाह ने मेरे तरफ से तुमको हिदायत दी, तुम कंगाल थे, अल्लाह ने मेरे से तुमको क्या किया मालदार किया। इतना बोलना था हजरत सहाबा इकराम जो है बिलक बिलक कर रोने लगे और कहने लगे रज़ीना अनिल्लाहि व रसूलिहि क़िस्म व नसीबा, कहने लगे कि अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो करते हैं माशाल्लाह उससे हम राज़ी हो जाते हैं। और ये बात भी अबुल कलाम आज़ाद रहमतुल्लाह ने लिखी है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ़ लाए, आपने एक बेहतरीन समाज और सोसाइटी की बुनियाद जिस पर रखी वो आप देखो, आपने क्या किया मदीना आते ही आपने माशाल्लाह मस्जिद बनाई। मस्जिद क्यों बनाई, मस्जिद इसलिए बनाई कि जब मुसलमान सहाबा इकराम कंधे से कंधा और उसके बाद जो है पैर से पैर मिलाकर नमाज पढ़ेंगे तो क्या होगा, मोहब्बत पैदा होगी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर चाहते तो अपना खास घर बना सकते, मगर आपने क्या किया मस्जिद बनाई। और उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुहाजिर समझते ना, मुहाजिर मक्के से आए, अंसार कौन मदीने में रहने वाले, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन दोनों को बुलाकर माशाल्लाह भाई बनाया। आज देखो हमारे सगे भाइयों में भाई
भाईचारा की नहीं है। एक भाई अच्छा मालदार है, उसका दूसरा भाई भीख मांगता है। आज हालत ऐसे हैं, कहाँ हैं सगे भाई में भाईचारा की नहीं। आज एक आदमी को देखेंगे इंजीनियर है, दूसरा जूते सी रहा है, क्यों? उसके फैमिली से लोग इसलिए जो है रिश्ता नहीं रखते कि उन्हें फ़कीर हैं। ऐसा है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुहाजिरीन और अंसार के दरमियान में माशाल्लाह आपने मोहब्बत कराई। अबुल कलाम आज़ाद रहिमहुल्लाह कहते हैं, ये जब तक आसमान कायम है ज़मीन कायम है, मोहब्बत का ऐसा नमूना दुनिया हरगिज़ पेश नहीं कर सकती। क्या क्या किया मालूम? अल्लाहु अकबर। अगर किसी अंसार की दो बीवियाँ थीं, क्या करते अंसारी सहाबी? मैं एक को तलाक दिया तो इद्दत के बाद तुम्हें शादी कर लूँ। क्या ऐसी मोहब्बत क्या आज हमारे खूनी रिश्तों में नहीं है? मगर हजरत सहाबा कराम में क्या है, सिर्फ ईमानी रिश्ते की वजह से वो मोहब्बत मुकम्मल तौर पर होती थी। बल्कि उलमा तो ये बताते हैं, जिसको अपना भाई बनाए उसे माल में भी हिस्सा देना शुरू कर डाले थे। अल्लाह अकबर, इस कदर मोहब्बत थी। इसीलिए जब भी मुआशरे में मोहब्बत उखुवत मवद्दत भाईचारा के पर गुफ्तगू होगी, अगर सहाबा की मिसाल नहीं दी गई तो मैं समझता हूँ वो तकरीर नाकिस है। आपको बताता हूँ, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा के दरमियान में मोहब्बत फरमाई, दोनों को मिला कर रखा। एक वाक़िया बहंगा सुनिए, हज़रत अबू दर्दा और हज़रत कौन सलमान, ये दोनों को भाई भाई बना दिए। इसमें एक मुहाजिर दूसरा अंसार, और वो पर्दे के हकाम मदीने में बाद में उतरे थे। तो एक दिन क्या है, हजरत सलमान, गौर से सुनिए, सलमान रज़ियल्लाहु अन्हु अबू दर्दा से मिलने जाते हैं घर को। जैसे ही सलमान अबू दर्दा के घर को पहुंचे तो वहां गए तो उम्मु दर्दा को देखते हैं, चोटी भी नहीं डाल को बाला वैसे वैसे ही हूं, तो हाल उड़ा लेकर जैसे हमारी खवातीन कभी रहती हैं। तो जाते ही सलमान ने पूछा, उम्मु दर्दा अबू दर्दा की बीवी, ये क्यों तुम्हें यह हाल बना को रखे हैं? तो अबू दर्दा उम्मु दर्दा क्या बोलती मालूम? तुम्हारे भाई अबू दर्दा को खाली नफिल रोज़े रखना, इबादत करना, मेरे तरफ तवज्जो नहीं है, ऐसा बोले उन्होंने। तो क्या करे, उतना ही अबू दर्दा आ गए। क्या किया देखो, अबू दर्दा रज़ी अल्लाह अन्हु ने हज़रत सलमान के लिए खाना बनाया, और अरब में जो मेहमान नवाजी करते, दुनिया में कभी इतनी मेहमान नवाजी नहीं होती माशाल्लाह। अगर आप गुजर गए आप वहाँ खाना रखो है तो एक निवाला खाना चाप, उसके बाद गुजर नहीं सकते आप। अरब में ऐसा माहौल होता है, हम लोग क्या करते हैं खाते रहे तो ए देखो न को उनको हम ना कहाँ दिख दलते हैं कि खाना खपटा कि ऐसा होता है। तो हज़रत अबू दर्दा रज़ी अल्लाह अन्हु खाना ला को रखे, हज़रत सलमान ने कहा आओ, उन्होंने बोले रोज़े से हूँ, उन्होंने बोले मेहमान को बिठा दे कि आप रोज़ा रहना, मैं तुम ना मुँह देखते रहना, ऐसा हो सकता है क्या? बोले सलमान, जब तक तुम रोज़ा तोड़ के मेरे साथ नहीं खाते उस वक्त मैं खाना नहीं खाऊँगा। दीन दुनिया का माशाल्लाह बैलेंस का तसव्वुर दिया सलमान ने, रोज़ा तोड़ा ले अपने, देखो यही भाईचारगी, रोज़ा तोड़े, दोनों बैठकर खाना खाए। खाना ख़त्म हुआ तो नमाज़ पढ़ने खड़े हुए अबू दर्दा रज़ी अल्लाह अन्हु, सलमान ने कहा सलमान मैं भी तुम्हें दोनों मिलकर सो जाएंगे, बाद में नमाज़ पढ़ेंगे। बाद में उठ कर नमाज़ पढ़े तो सलमान ने उनको बताया दीन क्या, दुनिया क्या, आखिरत क्या, तसव्वुर क्या, दुनिया में हर ये कहा कैसे देना। हजरत सलमान ने कहा तुम्हारे जिस्म का तुम्हारे ऊपर हक है, तुम्हारे बीवी का तुम्हारे ऊपर हक है, और तुम्हारे जिस्म का तो आँखों का तुम्हारे ऊपर हक है। तो ये नसीहत की हजरत सलमान रज़ी अल्लाह अन्हु अबू दर्दा को, अबू दर्दा को शक आया, ये क्या ये सलमान मुझे नसीहत कर रहे ना। सुबह होते ही फ़ौरन अबू दर्दा रज़ी अल्लाह अन्हु अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाते हैं तो बोलते हैं ऐसा रात में नसीहत करें मुझे। तो उस मौके पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सलमान ने सच कहा। इसका मतलब क्या हुआ, हमें भाईचारा करना है तो ऐसी मिसालें मुकम्मल तौर पर देखना चाहिए। वक्त कम ख़त्म है हमारे पास, हल्का हल्का बताते हैं, अगर हम भाईचारा के साथ रहना चाहते हैं तो हमें क्या करना, सुन लीजिए। सबसे पहले सलाम को आम करना। आज होता क्या मालूम है, उस आदमी को मैं सलाम करता हूँ जिससे मुझे काम है, खर्ज़ लेना है, अस्सलाम वालेकुम मौली साहब खर्ज़ लेना है, अस्सलाम वालेकुम सलाम में समझ में आ जाता, मजाक नहीं कर रहा हूँ सच है। और अल्लाह के नबी अहादीस में ये पेशन गोई करते हैं, क़यामत के करीब लोग ख़ास ख़ास आदमियों को सलाम करेंगे, आज ऐसा रहा मतलब परस्त सलाम कर रहे हैं। हालांकि नबी ने तो कहा सलाम जिसको तुम पहचानते हो करो, न पहचानते हो करो। देखो अब्दुल्लाह इब्न सलाम रज़ी अल्लाह अन्हु यहूदी थे, मुसलमान हो गए,
वो कहते हैं अल्लाह के नबी की हिजरत के मौके पर मैं देखने के लिए आया कि अल्लाह के नबी कैसे हैं। वो बोलते हैं मदीने में दाखिल होते ही जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मौके पर सबसे पहले मदीने वालों को जो नसीहत की आपने कहा अफशुस सलाम, सलाम को आम करो, सलाम को आम करना ये बहुत ज़रूर। आप ये भी फरमाते अए लोगो, बोले जन्नत में नहीं जा सकते यहाँ तक कि तुम आपस में मोहब्बत करो। साहबा पूछे मोहब्बत कैसे पैदा होती, आपने फरमाया सलाम को आम करो। तो आज हम ये नहीं देखना उन्हें कौन है कहाँ है। बहरहाल काफिरों को मुशरिकों को यहूदियों को बिद्दतियों को सलाम करने में इख्तलाफ है, उसे छोड़िए। क्या हम अपने सुन्नत पर चलने वाले भाई को सलाम नहीं कर सकते? आज वैसे ही सलाम को सुन्नत छोड़ दिए और हमारे बच्चे पढ़ते हैं गुड मॉर्निंग, गुड इवनिंग और क्या है वो गुड आफ्टरनून, ये सब चीज़ें सिखा सिखा के हम जो है उसको ख़त्म करते हैं। बल्कि ईद के मौके पर भी तकब्बल अल्लाह मिन्ना व अमीन को मुझे बोलते कुल्लु आमिन व अंतुम बिखैर। अल्लाह अलबा ने बोलते ये बात नहीं बोलना चाहिए, लिहाजा सलाम को आम करो। और सलाम को आम करने से माशाल्लाह मोहब्बत बढ़ती है। बल्कि अल्लाह के नबी तो फरमाते हैं जो सलाम करने में पहल करता उसके दिल में जो है तकब्बुर नहीं है। जो आदमी सलाम नहीं करता उस दिन तकब्बुर है। एक मतलब क्या हुआ, हजरत साहब इकराम एक बकरी के चराने वाले को देखे, चरवाहे को मार डाले जान से चुप का चुप। अल्लाह के नबी बोले कई को मारे तुम्हें उसे, उन्हें हमना सलाम करया जान बचाने के वास्ते। साहबा ने कहा तो अल्लाह के नबी बोले तुम्हें उसके दिल को जाकर झाकर देखे क्या, चंद बकरियों की खातिर तुमने उसको मारा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त मना फरमाया, लिहाजा सलाम को आम करने की ज़रूरत है। ये देखो रिवायत, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा इकराम चल चलने को जाते रहते, बीच में दरख्त आता, दरख्त है तो क्या करते, दरख्त से अलग होकर सलाम करके वल असर इन्नल इंसान लफी खुसर, माशाल्लाह पूरी आयत पूरी सूरत पढ़ के सुनाते थे। इसका मतलब क्या मालूम हुआ, सलाम को आम करना, मस्जिद में आए तो सलाम करो, घर में गए तो सलाम करो। जैसा कि अल्लाह फरमाता है जिस घर में सलाम को आम किया जाता है वो घर मोहब्बत वाला होता है, बाबरकत होता है। घर में जाते ही दाल पका दे ले, मोबाइल को पहले चार्ज में लगाओ, बीवी से जिद बात करते हैं हम कहाँ हैं, हमारे बच्चे भी हमारे पास घरों में आते अम्मी पका दे ले फिलहाल होगा अल्लाह को रख लिए, नहीं पहले सलाम करो। हज़रत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो ऐसा करते थे, सलाम तो बाहर जाओ फिर अंदर आओ। ये चीज़ हम देख दो तबक़ात में है ये, लिहाजा सलाम को आम करने से माशाल्लाह उम्मत में मोहब्बत बढ़ती है, हम क्या होते हैं। और याद रखो सलाम जब तक नहीं करते वशत के सकार रहता। मैं ख़ुद अपना वाकया बयान करता हूँ, कभी कभी क्या होता है ट्रेन में सफ़र करते रहते हैं, सामने मुसलमान बैठ को रहता, दाढ़ी भी नहीं है, उन्हें मालूम नहीं हो रहा कौन मुसलमान है नहीं, उन्हें जब फ़ोन करता अस्सलामु अलैकुम हाँ मालूम हो गया। लिहाजा सामने वाले को देख कर वहशत रहती ना, वह वहशत को दूर करने का तरीक़ा यह सलाम करना है। हर एक को सलाम करो। देखो आपको बताते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें ना सलाम करते रहे। देखो सलाम कैसे करते, अब हमेशा हमें हम क्या करते हैं उन्हें हम ना सलाम करना नहीं, सलाम में किसी का इंतज़ार नहीं करना। जो आदमी सलाम पहले करता उसके दिल में तकब्बुर जो है नहीं है। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी मदीने की गलियों में गुजरते मुझे सलाम करते थे। अल्लाह क्या अखलाक थे, आप बनी नौ इंसानी के सरदार सैयदुल मुरसलीन अल्लाह के नबी हज़रत अनस को सलाम कर रहे हैं। हमें बाहर निकलते कोई भी सलाम नहीं करा तो बाबा जी तुम्हारा वजह सलाम नहीं करा मुझे, अरे वो शिकायत करने से बेहतर है सलाम में पहल करो। सलाम करने से माशाल्लाह क्या है मुकम्मल तौर पर दिलों में मोहब्बत और खुवत आती है। दूसरी चीज़ है हमारे मुआशरे में भाईचारे को फ़रोग़ देना है तो बाजमात नमाज की पाबंदी ज़रूरी है। इमाम की भी जिम्मेदारी सबकी जिम्मेदारी। अगर कौन तो भी हमारे एरिया का मुसल्ली नहीं आया ना बाखदा पूछना कहाँ तुम्हें नज़र नहीं आ रही ना। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा फरमाते हैं नबी के ज़माने में फजर की नमाज में कौन तो भी एब्सेंट हुआ सहाबा उसके बारे में बदगुमानी करते हैं क्यों नहीं आता है। अगर हम ऐसा पूछना शुरू करें ना बोलेंगे हे मौली साहब पूछते हैं भाई कोई नया नया कर को मस्जिद में दिखना। अब हमारे पास क्या है, हफ्ता भर गायब, जुम्मा को एक आता बस। और बसा अवकात तो ऐसे होता हमारी एरिया में उसका घर है क्या मालूम भी नहीं होता। तो इस तरीके से बाद नमाज नमाज का अहतमाम करना, दिलों में मोहब्बत आती है और बाद जमात नमाज की पाबंदी के साथ साथ सफ़ों की दुरुस्तगी भी ज़रूरी है। आज हम देखते हैं इमाम जाके सामने खड़े हो जाता, जैसे ही इकामत हुई अल्लाह अकबर, सफ़ों को दुरुस्त कौन करना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़ों को दुरुस्त करते थे। हज़रत उमर तो कोड़ा लेके मारते थे दुरुस्त करो। एक आदमी का मतलब पेट आया, आपने छड़ी छुपाई
सब दुरुस्त करो, पैर से पैर कंधे से कंधे मिलाकर जब तक खड़े नहीं होते हमारे दिलों में मोहब्बत नहीं आती। इस तरफ तो देखते हैं उम्मत के किसी भी तबके में अहले हदीसों के अलावा तवज्जो ही नहीं है। हम खड़े होते हैं नमाजों में ऐसे मालूम हमारा बैतुल खला में बैठे हैं, हालांकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया, जब तुम नमाज के लिए खड़े हो तुम्हारे हाथों के पैरों की पूरी उंगलियाँ किसी तरफ होना, क़िबले की तरफ। अब देखते हैं रुकू में सजदे में कितने गलतियां करते हैं। रुकू में गए तो हाथ ऐसा खोल के दबा के पकड़ना, सजदे में गए तो ऐसा करना, लोग ऐसा हाथ रखते हैं और वो भी कहाँ, पूरे सर के सामने हाथ। और याद रखो जो अल्लाह के नबी जो बताए मतलब इतना खोलते कि बकरी का बच्चा गुजर सकता था, वो कब है, जब आप इमामत करते थे। अगर आप इतना खोले तो बाजू वाला कैसे खड़ेगा। हदीसों को नबी की तरह समझने की मुकम्मल कोशिश करो, सफ़ों को दुरुस्त करो। और ये सफ़ों को दुरुस्त करने से ही माशाल्लाह क्या आता है, अल्लाह के नबी फरमाते हैं अगर तुम अपने सफ़ों को दुरुस्त नहीं करोगे अल्लाह ताला तुम्हारे दिलों में इख्तिलाफ़ डालेगा। और यह सफ़ों को दुरुस्त करना वाजिब है, ज़रूरी है, जैसा कि इमाम बुखारी ने बाब बांधा है। और उसी तरीके से खंदा पेशानी से मिलना, आजकल तो देखते हैं सोशल मीडिया के आँखों से मतलब चेहरे से मुस्कुराहट भी गायब हो गई। आली आदमी देख लिया बाप के हाथ में, माँ के हाथ में, अम्मी अम्मी मुझे वो होना, अब्बा मुझे दिलाओ, यानी बाप की मोहब्बत माँ की ममता से भी बच्चे महरूम हो गए। किस वजह से, सोशल मीडिया की वजह से। लिहाजा हमेशा मुस्कुरा कर मिलने से इंसान को पैसे की ज़रूरत पड़ती नहीं पड़ती। हज़रत जरीर बिन अब्दुल अल-बजली रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं मा रानी इल्ला मुतबस्सिमा, अल्लाह के नबी मुझे देखते मुस्कुरा जाते। और उसी तरीके से हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं अल्लाह के नबी हमेशा मेरे ऊपर मुस्कुरा से गुजरते थे। आप अपनी बीवियों से भी मुस्कुरा कर अच्छे खंदा पेशानी से मिलना, ये भी भाईचारा की का हिस्सा है। आजकल हम देखते हैं दोस्त से अच्छी बात करता मगर बीवी को गया तो झिनकाता। इब्न उसैमिन रहमतुल्लाह, ये जुल्म है ये। अरे अल्लाह के नबी तो हंसकर बात करते थे, कैसे बात करते थे, है वो हमारे पास दोस्त से अच्छी बात करके बीवी को गलत अंदाज में चलो अम्मा घर चल जाओ, ये क्या है ये। देखो आपको बताते हैं एक वाकया। आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा कहती हैं एक दिन मैंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुशगवार मूड में देखा। आपका मूड अच्छा है, क्या करें, या रसूल अल्लाह आप मेरे लिए दुआ करते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अपनी बी बच्चों के लिए हमेशा दुआ करते थे। आपने फरमाया ऐ अल्लाह आयशा को बख्श दे तू, उसके जितने गुनाह हैं आगे पीछे सारे। अल्लाहु अकबर, ये दुआ सुनना था आयशा को खुशी आई। खुशी आकर क्या करी मालूम, यहाँ ख़वातीन में देखो क्या करी आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा, खुशी में जाके अपने सर को रसूलुल्लाह के गोद में रख डाली, गिर गई छोटी बच्ची की तरह अल्लाह के नबी के गोद में गिर गई। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आयशा की तरफ़ देखकर कहा आयशा क्या मैंने तुम्हारे हक़ में दुआ किया तुमने अच्छा लगा क्या। तो आयशा कहती हैं या रसूल अल्लाह आप दुआ करें मुझे अच्छा क्यों ना लगे। और अल्लाह अकबर, ये नबी का ज़र्फ़ देखो, ये जुमला तो रुला देता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मौके पर फरमाया आयशा ये दुआ मैंने तुम्हारे लिए मग़फ़िरत की दुआ की है, मेरा हाल तो ऐसे कि माशाल्लाह हर नमाज में ये हर उम्मती के लिए मैं दुआ करता हूँ। इब्न हिब्बान की रिवायत है ऐसा बड़ा ज़र्फ़ लेकर जियो, छोटी छोटी बात को बड़ी बनाना औरतों की आदत है। अरे उन्हों बोले छोड़ डाले। अब्दुल मालिक साहब उमराबाद के उस्ताद मेरे साड़ू, उनका एक जुमला अच्छा लगता मुझे, अरे कांगा लगा लेती मौल साहब ये, यानी कोई चीज़ अगर आके ऊपर पड़ती कहीं कूसे करना, अरे उन्हें बोला। वो लोगों की बातें सुनकर अगर हम दिल में रख लेना या तो बीपी आता या शुगर आता या इंसान शॉर्ट टेम्पर को सबके पास नाउज़ु बिल्ला वो मबगूज बन जाता। लिहाजा हमें जो है मुस्कुराकर मिलना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं किसी भी नेकी को मामूली ना समझो, अगरचे तुम एक दूसरे से जो है हंसकर मिलना है मुकम्मलता चाहते हो। इस तरीके से भाईचारा की आती है सच बोलने से। हमारे वो बिजनेसमैन जो झूठ बोलते हैं झूठी कस्में खाते हैं उनके पास कोई भी नहीं जाता। मारवाड़ी के दुकान को लोग जा रही हैं आज, कई को उन्हें बिठाता पानी देता उसके बाद तजारत काम करता। हमारे लोग जब सामने खड़ते ही जय लेना हो तो ले दो दबा लग जाओ जी यहाँ से, ये क्या अंदाज़ है, ये भाईचारे की कहाँ से आती है। और हमारे लोग तिजारत में इतने बदनाम हैं, डंडी मारना झूठी कस्में खाना, अल्लाह रहम फरमाए, सच बोले तो लोग उसे बहुत चाहते। देखो अल्लाह ताला हर नबियों के साथ दो सिफत को ख़ास तौर पर जिक्र फरमाया, एक सच्चाई दूसरी अमानतदारी।
हर नबी सच्चा, लिहाजा सच्चे जो लोग होते हैं अमानतदार होते हैं, क़ियामत के दिन ऐसे बिजनेसमैन नबियों के साथ होंगे जैसा कि अल्लाह फरमाता। और इस तरीके से ये और एक बात भी है, उख़ुवत व भाईचारा की होना मतलब तो दिल को पाक रखना। हमारे पास तो ऐसा है, देखते हैं मसाजिद में, मदारिस में, हर जगह दूसरों के बारे में यहाँ तक दुश्मनी है। छोड़ दर्द मर्द नहीं सका है। याद रखो, अपने दिल को परिंदों की तरह पाक रखो। अल्लाह के नबी क्या फरमाते हैं, जन्नत में सबसे पहले जो लोग जाएंगे उनके दिल परिंदे की तरह पाक होंगे। और ये भी जानते शायद, कोयल की मैना की कव्वे के घोंसले में जाकर अंडा देता है। आज तक कोई भी कौवा उठा के अंडा फेंका देख सकते हैं आप? कहाँ है वो भाईचारा की? देखो अल्लाह इसे बोलता है, जानवरों की जिंदगी में तुम्हारे लिए सबक है। लिहाजा कव्वे भी, इन तमाम से हमें इबरत लेना चाहिए। दिलों को पाक रखो, ये दिलों की पाकी बहुत ज़रूरी, उसमें कीना कपट सब नहीं रखना। और इस तरह से नरमी, हर बात में नरमी होना चाहिए। कैसा, गैर मसलक का अगर कोई आदमी हमारे मस्जिद में आता है उसे नमाज़ पढ़ने देना चाहिए। वो पैर से पहनने लगा तो छोड़ो, जहन बनाओ, हमें ऐसा घुरते भग जाना उन्हें, नहीं होना चाहिए ऐसा। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में हर एक आदमी आता था। लिहाजा जो भी मुसलमान है मोहब्बत से बोलो और उसे समझाओ। समझाने से माशाल्लाह हर एक आदमी समझता है। देखो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में कहते पेशाब करने लगा, यहाँ कौन तू भी बच्चा पेशाब करा तो बोलते तुम्हारा बच्चा पेशाब करा तुम्हें धोना उसे। मुझे डराता, अल्लाह के नबी के सहाबा मारने उठे, अल्लाह के नबी बोले छोड़ो छोड़ो उसे, पूरा पेशाब कर दलिया। अच्छा अगर सहाबा पीछे भागते तो क्या होता, बोलो आप लोग? हाँ, पूरी मुझे पेशाब फैल जाता। अल्लाह के नबी वहाँ आसान से बोले एक बाल्टी पानी ला के डाल डाला, ख़त्म हो गया। उसके बाद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नरमी से समझाया। लिहाजा हमें नरमी दे और तवाज़ो, आजिज़ इनकिसारी से भी बहुत होता है। हमारे पास क्या हो रहा है, फिल्मों में सीरियल में तकब्बुर देख देख करके तकब्बुर उन्हें कैसा चलता है, वो सारी चीज़ें हमारे अंदर आ जा रही हैं। लिहाजा कभी भी जो है अखलाक से होना चाहिए, चेहरे से मुस्कुराना चाहिए, और लोगों से कभी चेहरा बना के नहीं मिलना। बाद लोग होते हैं कभी ये भी हंसते नहीं, खाली जो है वो सूरत बना ले एक रहते हैं। वो क्या होता, वो सूरत को जो है तो और टेंशन पैदा होता। अरे बीवी शौहर बाहर से आया, बीवी दरवाज़ा खोल के सलाम अलैकुम खैरियत से हैं, और उनके पास क्या चीज़ें हैं वो ले ले, तो क्या होता एक मुस्कुराहट से दिन भर की पूरी थकन भूल जाता इंसान। आजकल वैसा नहीं है माहौल, तुम ना वो लाओ बोलो ना लाए, उन्हें वहाँ खड़ को हंसना शुरू करता, मतलब लड़ाई शुरू हो जाती। इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात में जब भी आते इत्तला देकर आते मैं आ रहा हूँ। लिहाजा औरत को आने से पहले बन संवर के अच्छा कपड़े पहन लेके रहना चाहिए। हमारी खवातीन क्या करती हैं, शादियों में गए तो बन संवरती हैं, अगर अपने शौहर के लिए बन संवरो बोले तो बीवियाँ क्या बोलते हैं, मैं बुढ़ी होगी क्या करूँ मैं। अब होता क्या मालूम है, अगर वो नहीं संवरी तो उसकी पूरी मतलब तवज्जो बाहर जाती है, और बाहर जाकर जिना पूरा होता है तो उसकी पूरी जिम्मेदार बीवी ही है। लिहाजा भाईचारा घरों में भी होना चाहिए। और इस तरीके से मोहब्बत में मतलब पैदा करने के वास्ते मुसाफा मुआनका भी है। मुसाफा जी समझते ना, हमारे पास होता क्या था, आज से 10-15 साल पहले अहले हदीस ईदगाह में ऐलान होता। क्या ऐलान होता, कौन भी मुआनका नहीं करना। हालांकि गलत बात है, वो मुआनखा करना इबादत नहीं आदत है। इब्न उसैमीन और हाफिज़ सलाहुद्दीन यूसुफ हफ़ी रहिमहुल्लाह कहते हैं, क्या कहते हैं, मुसाफहा मुआनखा करना आदत है। अगर आप मुसाफ़े मुआनखे को अगर आप बिद्दत बोले तो फिर क्यों मिलते आप निकाह की महफिल में, निकाह की महफिल में मिल लेते हैं, ईद में ऐलान होता, गलत बात है ये। लिहाजा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा इकराम जब भी सफ़र से वापस आते मुसाफा मुआनखा करते। देखो काब बिन मालिक रज़ी अल्लाह ने तौबा कबूल हुई, पूरे जाके तौबा करके उनको जो है मुआनखा करे। तो लिहाजा क्या होता है, इंसान एक दूसरे मिलता है। जानते हैं आप, ये मैं आपको बताता हूँ, देखो ये हाथ से मिलता ना तो अमरीका के डॉक्टर सब बताते हैं कि ये दो हाथों के मिलने से दिल पर असर होता है। हमें क्या समझते हैं खाली लाइट से देते, अल्लाह के नबी से नहीं, मजबूती से मिलो, मर्द की तरह मिलो, जब तक सामने वाला हाथ नहीं छोड़ता करना। बाद लोग इतना शेक हैंड करते हैं, इतना नहीं, पूरा मिलो मुकम्मल तौर पे। मुसाफा मुआनखा करना चाहिए। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देख कैसी मोहब्बत थी, जब भी सफ़र से वापस आते बीवियों के पास जाने से पहले फातिमा घर जाते थे। अल्लाह के नबी हमेशा अपने बेटे का सर सब चूमते थे, अरब में है ये, दादा को चूमते नाना को चूमते। आजकल तो ऐसा है
ओ बोलो तो आपको हंसी आएगी। मस्जिद में होता क्या है, आदमी कभी महीने हो जाता अपने बच्चों को नहीं चूमता है। अकरा बिन हाबिस रज़ी अल्लाह अन्हु, 10 बच्चे खेड़े वाले थे, अल्लाह के नबी को देख रहे हैं, एक मांडी पर एक बच्चे को और एक मांडी के बच्चे दोनों को चूम रहे हैं। वो खड़े होकर दिहाती रज़ी अल्लाह अन्हु, वो बोले या रसूलल्लाह, आज तक 10 बच्चे मैंने किसी को चूमा नहीं। अल्लाह अकबर। अल्लाह के नबी ने फरमाया, जिसको बचपन में रहम न मिला वो रहम नहीं करता। दूसरा जुमला सुनो, आपने कहा अल्लाह ताला अगर तुम्हारे दिल से जज्बा रहमत को निकाल दे तो मैं क्या करूं, और एक हदीस में कहा ला तुनज़ा रहमत इल्ला मिन शकीन, जिसके दिल में जज्बा रहमत नहीं होता वो बदबخت इंसान है। आप भी याद रखो, मेरा बच्चा आपका बच्चा कोई बच्चे आए अस्सलाम वालेकुम खैरियत अच्छे हैं क्या पढ़ो। मेरा तो वही गुज़्ता तकरीबन 15 दिन पहले हैदराबाद गए, एक जगह नाश्ता करते रहे तो एक साहब अपने दो बच्चों को लेकर आए, तारीफ़ नहीं कर ले रहा हूँ, उनसे पूछे क्या पढ़ते स्कूल में, पढ़ते आपको क्या आता, सुबह उठते क्या दुआ पढ़ते, अरे वो बच्चों को नाश्ता आए तक माशाल्लाह सुबह की पूरी दुआएं सुन लिया। अब बच्चे लायतुल कुर्सी पढ़ रहे हैं, कर रहे हैं, अब जाते हुए माशाल्लाह 50-50 रुपए दोनों बच्चों को दिए तो माशाल्लाह हिम्मत अफजाई करने से फ्यूचर कैसे बनता मालूम। ये होती भाईचारे की, ये होती है मोहब्बत, मुसाफा मुआनका। और उसी तरीके से हमें क्या है, हदिया भी देना चाहिए। आजकल तो हाल ऐसा है, मैं शादी में अपने भाई को इसलिए हदिया देता हूँ कि मेरे बच्चे की शादी में उन्हें देंगे। यह आपका हदीये देना यह बाएं से अजर व सवाब नहीं है। हर चीज़ का बदला दुनिया में नहीं मिलता। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हदिया दो मोहब्बत बढ़ती है। हमने तो देखा अरब में पुराने ज़माने में वो टेप रिकॉर्ड में डालने वाले कैसेट आते, वो कैसेट पे लिख कर रहता हदिया दो मोहब्बत आती। मुझे तो मालूम है वहाँ के ड्राइवरों के साथ बैठा तो हमारा जो अकीदा बनता वो हिंदुस्तान में उलमा से बढ़ते भी अकीदा नहीं बनता। एक दिन सवार हुआ, मेरे पास 5 रियाल हैं तो उन्हें उठाना था 2 रियाल। अब उन्हें तलाश कर रहा, काम भी 3 रियाल नहीं है। अब देखा वो गेयर के पास एक कैसेट ट्रक है, ले मोहब्बत में, और 3 रियाल भी दिया कैसेट भी दिया। तो इस तरीके से क्या होता है, हदिया देने से गिफ्ट देने से दिलों में जो क्या होता है वो कीना होता है दूर हो जाता है। देखो भाई भाई से बात नहीं कर रहा है, वो भान भान से बात नहीं करती है, एक अच्छा गिफ्ट जाकर दियो खैरत क्या भैया। देखो इस तरीके से दिलों में मोहब्बत पैदा होती है। इसीलिए आता खुरासानी रहिमहुल्ला कहते हैं तो मुसाफा करने से दिल में मोहब्बत, दिल में दिल का कीना चले जाता है, और मोहब्बत और हदिया देने से माशाल्लाह दुश्मनी चले जाती है। आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा कहती हैं रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदिया देते और हदिये पर सवाब भी देते थे। कौन तो भी रमज़ान में प्लेट में माश के बड़े भी क्या तुम रख कर भेजा, तो आजकल की औरत ऐसे हैं खाए पकाए तो पूरा हमेज खाना, खाली प्लेटा भेजते। ये खाली प्लेटा भेजना बड़ी गलत आदत है, ये आपके पास जो भी है वो दो। लिहाजा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करते थे। और उसी तरीके से अकीदे की सलामती, आज हमारे पास देखो माशाल्लाह रसूल का अकीदा है, सहाबा का अकीदा है, मगर वो रसूलुल्लाह और सहाबा में उनके अंदर जो मोहब्बत है वो मोहब्बत हमारे पास नहीं। क्या हम समझ में आ रहा है, अकीदे के अंदर कहीं गड़बड़ है। अकीदा दुरुस्त करो खुद ब खुद मोहब्बत मुकम्मल पैदा होगी। और उसी तरीके से एक दूसरे के लिए दुआ करना, आजकल तो मैं समझता हूँ इस पर कोई अमल नहीं करता, इतनी सेल्फिश है दुनिया। परसों आलिम दिन बोल रहे थे दुनिया में कोसा काम करे तो भी किसी से कोई उम्मीद नहीं रखना, उम्मीद रखे तो क्या होता, दिल को तकलीफ होती। हमारे से अच्छा हो जाए ये काफ़ी है, मगर किसी से उम्मीद रखते हैं तो ये दिल को बड़ा दुख पहुंचता है। एक दूसरे के लिए दुआ करना बहुत मुकम्मल ज़रूरी है। कोई भी देखो बल्कि अल्लामा तैमिया रहिमहुल्लाह कहते हैं कभी कभी इंसान ऐसा होता बीमार होता दवा भी नहीं खाता और साथ में रुखिया भी नहीं करता फिर भी अच्छा होता उन्हें, क्या चीज़ रहेंगी वो। दो चीज़ों को जिक्र करने के बाद इब्ने तैमिया कहते हैं इन्हें दूसरे के हक़ में दुआ करता अल्लाह ताला खुद ब खुद आपको भी देता हो। कहाँ है फ़लस्तीन में मरने वाले कमज़ोरों के हक़ में कब हमने सजदों में दुआ की, अपने बाप के लिए अपने बच्चों के लिए। मैं तो देखो अरब के खुतबे होते हैं, और यहाँ एक चीज़ ये भी है खुतबा दूसरा जब होता ना दूसरे खुतबे के इख्तिताम पे दुआ करना, दुआ का वक्त होता है हमारे पास क्या भी इन्नल्लाह रब्बिलहसन ख़त्म कर लेते अल्लाह अकबर। हरमैन में देखो 15-15 मिनट दुआ होती है, उसमें दुआ होती है अल्लाहुम्मा मर्दाना, ए अल्लाह तू पूरे हमारे मरीजों को शिफा दे तू। यहाँ क्या होता है नमाज के बाद उर्दू में चीटी में दुआ करके आमीन बोलते लोग,
लेकिन खुतबे के आखिर में दुआ करना कबूलियत का वक्त है वो, लिहाजा खतीब को चाहिए कि वह दुआओं का मुकम्मल तौर पर अहतमाम करे। और उसी तरीके से हमें अल्लाह के लिए मोहब्बत करना चाहिए, अल्लाह से मोहब्बत करेंगे अल्लाह तबारक व ताला हमको मुकम्मल तौर पर जो है भाईचारा रखेगा। और उसी तरीके से एक दूसरे को जो है नसीहत करना चाहिए। एक आदमी को आप देखें टखने के नीचे पैंट पहनने को है, उसे देख को नहीं बोलना तुम्हें मर गए तो सीधा जहन्नम में चल जाते ही। देखो अल्लाह इब्राहिम रहीमुल्लाह कहते हैं हर एक के लिए भलाई चाहना हमारे ईमान का तकाजा है। कैसे नसीहत करना, बोले वक्त भी मुनासिब, बात भी मुनासिब, जगह भी मुनासिब। अगर आप उसे बोलना चाहते हैं मस्जिद के तने में ले जाके आओ ज़रा ज़रा चाय पियेंगे, चाय पी को ज़र्रा ऊपर के लिए तो कितना अच्छा रहता ना। बस हम मस्जिद को आते रहते हैं, कोई बाहर बैठ रहा है तो कैसा बैठा देगा दलिंदरी ने, अरे भाई साहब नमाज को आ जाओ कितना अच्छा होता। तो इस तरीके से हमें हुस्न मुआमला भी करने की ज़रूरत है। खुदूसन ये मियाँ बीवी में भी मोहब्बत देख रहे हैं आज कम हो जा रही है, जल्द गुस्सा हो जाते हैं, अपने शौहर बीवी का जो है हक अदा नहीं होता है, खिदमत नहीं करते। और मुकम्मल तौर पर दुआओं का अहतमाम भी करना चाहिए और हमारे अखलाक भी अच्छे होना। ये देखो बुरे अखलाक और अच्छे अखलाक में क्या तशबीह दी, देखो माशाल्लाह। अबू हातिम रहीमहुल्लाह कहते हैं अच्छे अखलाक से सख्त दिल भी पिघल जाता है। ईसा ये वोच कर रहे हैं मदर टेरेसा क्या करी, फलां क्या करी, अरे वो लोग बातिल पर होकर दिलों को जीत रहे हैं, हमारे पास ईमान होकर भी हम वो काम नहीं कर पा रहे हैं। देखो हमारी जमात के थे सनाउल्ला अमृतसरी रहीमहुल्लाह, बहुत बड़े आलिम दीन, मुनाजिर इस्लाम, मुनाजिर जो है उन्होंने थे। एक मरतबा कादियानी से बहस हो गई, एक मरतबा कादियानी घर के ऊपर से गुजर रहे हैं, अपनी सवारी को रोक करके माशाल्लाह वो काफिर की ज़ियारत करने जा रहे हैं। आज हमारे अखलाक के अंदर हैं, हमें कौन तो ज़रा बिद्दती मर गया तो उसके घर को जाने लोग डरते हैं। लेकिन हम तो गए बेंगलोर में, एक बहुत बड़े बिद्दती का इंतकाल हुआ, मेरे साथ मेरे साली के बेटे भी थे, जाकर देख कर आए, क्या भी हरज नहीं है। इसलिए कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूदी बच्चे की भी क्या इयारत फरमाई थी। लिहाजा अच्छे अखलाक से होता क्या दिल पिघलता है, और देखो बुरे अखलाक से क्या होता है, बुरे अखलाक से मुआमला वैसे बिगड़ता है जैसे सिरके को शहद से मिलाए तो क्या होता, बुरे अखलाक का वैसे असर होता है। एक पाँच मिनट में अपनी बात को ख़त्म करते हैं। ये तो मोहब्बत पैदा करने, भाईचारे करने के लिए काम करना, लेकिन कुछ चीज़ों से बचना भी हमारे लिए ज़रूरी है जो हमारे भाईचारागी को ख़त्म करते हैं। वो क्या क्या चीज़ें सुन लीजिए। सबसे पहले तो हद से ज़्यादा मजाक, उस आदमी से मजाक करो जिस जो आदमी तुम्हारे मजाक को बर्दाश्त कर सकता है। लिहाजा मजाक नहीं करना, मर्द औरत औरत ना मर्द मर्द से ना औरत औरत से। हमारी ख़वातीन को बोलो न को अगर कहाँ तो भी वो निकाह में चलेगी तो तुम्हें ये कपड़े पहन ले को कैसे गलीज दिख रही है। देखो क्या ज़रूरत दूसरों की गिनने की। हजरत अब्दुल्ला मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु इतने दुबले पतले हवा में उड़ते थे, अल्लाह अकबर। आप तो सोचो कितना कैसे रहेंगे उन्होंने हवा में उड़ना, बोला तो हमारे पास बोला तो हवा में उड़ता ही नहीं करेंगे। और हवा में उड़े ज़रा साहब अकरम हजदल हैं उनको देख करके। उस मौके पर हज़रत अब्दुल्ला मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु को बहुत बुरा लगा, ये क्या है मुझे देख को हंसते ही ना। रसूलुल्लाह के पास जाकर बोले या रसूल अल्लाह मेरी बारीक पिंडलियों को देख कर साहबा हंसते हैं, किस वाक़ा है, ज़्यादा वाक़ा नहीं है ऐसे। तो ज़र्रा भाईचारगी को धक्का देने वाले वाक़ पेश आते अल्लाह के नबी फ़ौरन उस पर काबू पा लेते। अल्लाह अकबर, आपने इब्न मसूद का दिफा कैसे किया। देखो तिरमिज़ी और मसूद अहमद की हदीस है, आपने फरमाया कसम है उस ज़ात की, अल्लाह के नबी कसम खा रहे हैं, कसम है उस ज़ात की जिसके हाथ में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान है। याद रखो अगर कियामत के दिन इब्न मसूद के दोनों पैरों को भी अल्लाह मीजान में रखेगा वो जबले उहद से भी ज्यादा वजनी होगा। अल्लाह अकबर। इब्न मसूद को पूरा मत तोलो, खाली पैरों को तोलो, ये मदीने में एक पहाड़ है उहद पहाड़, उस ज़्यादा वजनी होगा। लिहाजा किसी के हाल को देखकर हमें यह नहीं करना चाहिए। लिहाजा इस तरीके से हमें मजाक से दूर, गीबत से दूर रहना। आज तो गीबत ऐसा है, मैं समझता हूँ दुनिया का कोई इंसान इससे पाक नहीं है। एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने में थे, क्योंकि बास आई बोले सहाबा इकराम कई की बास, वो नबी के पास जाकर कई बास आती है। अल्लाह के नबी ने फरमाया अभी कुछ लोगों ने गीबत की उसका असर कायनात पे हुआ है।
अल्लाह अकबर, नबी के ज़माने में गीबत कम होती थी। ये पोल्यूशन जो बोलते फ़ज़ाई आलूदगी, सिर्फ वो हमारे गाड़ी के निकलने वाले धुआं से नहीं होती, हमारे बुरे अखलाक का भी कायनात पे असर पड़ता है। जब नबी के ज़माने में गीबत कम थी तो कायनात पे असर देखा गया, आज कितना बुरा असर नहीं होता होगा कायनात पर गीबत का। और उसी तरीके से हमें चुगलखोरी से भी दूर रहना। आजकल तो चाड़ी खोरा इतने पैदा हुए, अल्लाह अल्लाह। अबुल ख़त्ताब एक हम्बली रहमतुल्लाह अलैह मदीने वो कहते हैं, देखिए बात गौर से सुनो, चुगलखोर एक घंटे में वो काम करता है जो जादूगर एक साल भी नहीं करता। जादूगर जादूगर को एक साल बाद असर होता, चुगलखोर फौरन इधर उधर लगाओ उधर लगाओ, ये मसाजिद में हर जगह है, इधर की बात उधर लगाना उधर उधर लगाना। और ये चुगलखोरी करके आप दुनिया में जीत जाएंगे, आपको कुर्सी मिलेगी, सब होगा। अल्लाह के नबी जब खबर पर से गुजर रहे तो आपने फरमाया, चुगलखोरी और पेशाब के छींटों के न बचने से बंदा जहन्नम अजाब खबर का शिकार होता है। लिहाजा चाड़ी खोर या चुगलखोर ये करना, ये जिस उस आदमी की आदत है जिसका जो है ज़र्फ़ बहुत छोटा होता है। और उस तरीक़े से झूठ, ये तो हमारे मुआशरे में इतना ख़तरनाक फैला रहा है। इब्नुल क़य्यिम रहिमहुल्लाह कहते हैं कि झूठ का असर इंसान के चेहरे पर होता है, उन्हें कोसी क्रीम भी लगा लियो, कायनात का ज़बरदस्त साबुन से लेकर भी धो लियो, लेकिन झूठा झूठा झूठा। इसीलिए अल्लाह फरमाता है जो लोग झूठे होंगे क़ियामत के दिन उनके चेहरों पर कालिक होगी, कालापन आ जाएगा। लिहाजा इस तरीके से हसब नसब पर फ़ख्र, मैं लब्बा, मैं शेख ख़ानदान का, मैं कौन सईद ख़ानदान का। अब सईद ओरिजिनल है वो अलग है, मैं वो ख़ानदान का, हमारे बाबा वैसे थे, इस वजह से भी मुकम्मल तौर पर टूटता है। बुरे अलकाब से पुकारना, अल्लाह अकबर, सरगोशी करना, महफिल में बैठे हैं दो आदमियाँ, नहीं करना। ऐसा करने से क्या होता है, आपने फरमाया, तीसरे आदमी गलत फहमी पैदा होती है। इस तरीके से गलत फहमी, हसद, गाली गलौज, और एक बात भी है, दो चीज़ें, बिद्दत और खुराफात। उम्मत ने भी इन उम्मत को इस चीज़ों ने तो नौज़ुबिल्लाह पूरा गारत करके रख दिया है। बिद्दत तबका उम्मत का जो है वो हमारे भाइयाँ ना उनो, मगर बिद्दत करने से क्या हो गए, हमारी मोहब्बत से दूर हो गए। और मजहबी तासब हनफी शाफी से दुश्मनी करता, शाफी मालिकी से करता, याद रखो ये बात। ये इमाम अबू हनीफा शाफी मालिक अहमद, ये अपने ज़माने में बड़े बेहतरीन इमाम, इन्होंने माशाल्लाह अपने ज़माने में दीन की खिदमत की, लेकिन ये चारों उम्मत को ये नहीं बोल कर गए कि तुम्हें मेरी बात ही मानना, आप कहीं भी नहीं बता सकते। और एक बात बता देते हैं, अल्लाह के नबी ने फरमाया कि मेरी उम्मत 70 पर 3 फिरकों में जाएगी, मगर वो 70 पर 3 फिरकों में ये नहीं आते। अगर आप उनको ला लिया तो अबू हनीफा क्या पूरे इमाम जहन्नम में चले जाते। लिहाजा ये गलती लोगों में होती है, ये चार फ़िरक़े उसमें नहीं आते, ये क्या हैं, इनका ताल्लुक़ फ़िक़्ह से है। और अल्लाह के नबी ने 70 पर 3 फ़िरक़े जो बताए उसका ताल्लुक़ अकायद की ख़राबी से है। लिहाजा इसकी तरफ भी तवज्जो दें और बिदअत खुराफा से दूर रहें। और हमें मुकम्मल तौर पर सहाबा की तरह क्या करना चाहिए, अपने अंदर मुकम्मल तौर पर मतलब मोहब्बत होना चाहिए। हमें ये क्या होता है, इंसान मालदार हुआ तो क्या होता, ज़रा तकबर करता उन्हें, तो लिहाजा आदमी मालदार हो तकबर नहीं करना चाहिए। और ये बात याद रखो, आप आजकल देखते हैं अक्सर मालदारों के दिल घट होते हैं, लेकिन नबी के साहबा जो थे मालदार होकर भी दिल नरम था। आपका वही कारनामा, एक दिन हज़रत अब्दुर्रहमान इब्न औफ़ रज़ी अल्लाह अन्हु बैठे हैं, इफ्तार का सामान सामने रखा है, ज़ारो ख़तार रो रहे हैं। हालांकि अब्दुर्रहमान इब्न औफ़ इतने मालदार सहाबी, एक जंग में तो इतने ऊँट दिए, एक सही रिवायत है मदीने से जानवरों को खड़ा करना शुरू कर तो शाम तक खड़ा कर सकते, अल्लाह अकबर, इतने जानवर दिए उन्होंने। तो अब्दुर्रहमान इब्न औफ़ रज़ी अल्लाह अन्हु से पूछा गया, क्यों रोते हैं आप रोज़ा रख कर, हालाँकि आपके सामने इफ्तारी का सामान है। कहने लगे, मुझे तो मुसब याद आते हैं जिनको ग़ज़वे उहद में मारा गया। क्या किया गया, ये हाथ में मारे तो ये हाथ में लिए, वो हाथ में मारे तो ये किंधे में लिए, कंधे में लिए, अल्लाह अकबर। जब दफन करने का मौका आया, हज़रत साहबा इकराम को देखकर वो मंजर भुलाया नहीं गया, तो अल्लाह के नबी के साहबा ने आकर कहा, या रसूल अल्लाह, ये मुसब ऐसे हैं, कफन इतना छोटा है, सर ढांपे तो पैर खुल जा रहा है, पैर ढाके तो सर खुल जा रहा है। अल्लाह के नबी भी आकर देखकर आप दीदा हो गए, आपकी आंखों में आंसू आ गए। आपने क्या फरमाया, देखो सर को छुपा के आंख मतलब पैर पर मतलब घास डाल के दफन कर दो। और अल्लाह के नबी की हालत कैसी थी मालूम, एक के कब्र में कई सहाबा शहदा सहाबा को आपने दफन फरमाया, उस मौके पर भी आप उनकी इज्जत का बाकायदा ख्याल करते थे, बोलते कौन सबसे पहले हाफिज है उसे रखो, हमारे पास हुफ्फाज की रमज़ान में 34 बस, उसमें भी वो तेज़ पढ़ाओ, जल्दी पढ़ाओ, अच्छा पढ़ाओ, तीन चीज़ें।
और सबके सामने पैसे देकर हाफिज़ की इज्जत निकालते हैं, ऐसा मत दो, छुपा कर दिया लो, बहुत अच्छा है। और उसी तरीके से हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा कैसे थे, गरीबों से मोहब्बत करना ये बहुत अच्छा है, इसीलिए लप्पे दुआ में लप्पे आती है दुआ में वह हो, गरीबों से मोहब्बत करना बहुत अच्छा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ करते थे, अल्लाह तो मुझे ज़रूरतमंद बना के रख, ज़रूरतमंद बना के उठा, और क़ियामत के दिन मिस्कीनों साथ मेरा हश्र फरमा। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा जब भी खाने को बैठते थे किसी मिस्कीन को बुला लेते थे। आज हमारा हाल ये है, घर में काम करने वाली के बाजू बैठकर खाना पसंद नहीं करते हम, ऐ जाकर नीचे बैठ, तेरी हैसियत ये। इस पर कई शार्ट्स मैंने देखे ऐसा सुलूक करते हैं, कहाँ है भाईचारा की। यह आखिरी मिसाल है इब्ने औन अल-मुज़नी रहिमहुल्लाह, माशाल्लाह बहुत बड़े आलिम दीन ये। इन्हों बोलते मालदारों के साथ बैठे रहा तो मुझे दिल सख्त हो जाता, जाके गरीबों के साथ बैठा तो माशाल्लाह मेरा दिल नरम हो जाता। लिहाजा भाईचारगी सिर्फ माल से नहीं आती, इससे आती है। और इन्हीं के बारे में आता है, एक दिन भाग को जा रहे हैं बाज़ार को, लोगों पूछे कहीं को मार्केट जा रहे हैं, कहीं को मार्केट जा रहे हैं। अल्लाह अकबर, गुनाहों का एहसास कैसे था। असलाफ के पास बोले थोड़ी देर पहले माँ से ज़ोर से बात करें हमें, हालांकि अल्लाह ख़ुद बोल के है उनसे नरम बात करना, अब वो माँ से ज़ोर से जो बात करिया मैं गुनाह हुआ, उस गुनाहों के कफ़ारे के लिए बाज़ार से जाकर ये ग़ुलाम ख़रीद कर आज़ाद कर रहा हूँ। बहरहाल इसी पर मैं अपने दर्स को ख़त्म करता हूँ। बोलने का मतलब ये है कि हमें मुकम्मल तौर पर भाईचारा किस रहना चाहिए। और सोशल मीडिया का एक बड़ा नुकसान हमारे ऊपर जो हुआ, उसने इंसानियत का खातिमा कर दिया। कैसे मालूम, ट्रेन में एक आदमी गिरने जा रहा है, फ़ोटो पकड़ ना गिरे उसे बचाना की क्या करना, लोग फोटो पकड़ रहे हैं, वहाँ मर्डर हो रहा है फ़ोटो पकड़ रहे हैं। इसीलिए साले फौजन हफीज़हुल्लाह बहुत बड़े आलिम दीन, उनको तो इमाम अहले सुन्ना वल जमा बोलते बेहतरीन बात, अगर दुनिया में कहीं भी मुसलमानों पर जुल्म हुआ, उनके खून के फोटो या उनके जुल्म के फोटो मजलूमियत की दास्तान शेयर नहीं करना किसी भी ग्रुप में, हमें फुल शेयर करो, शेयर करो। फ़लस्तीन में हो रहा वो हो रहा, क्या शेयर करने की ज़रूरत है। इसमें दो बड़े नुकसान, एक नुकसान ये है कि दुश्मन को हौसला मिलता है, हमें जुल्म कर रहे हैं वो जुल्म को फैला रहे हैं, दूसरा क्या है हमारे अंदर से जो है जीने का हौसला ख़त्म हो जाता है, लिहाजा ये चीज़ें देखना भी नहीं शेयर भी नहीं करना। बहरहाल हमको सबसे पहले इंसान बनना, मुसलमान बाद में बनना, बाद में मोमिन बनना। मैंने आपके सामने ये बताया भाईचारगी गैर मुस्लिमों के साथ भी है। मैंने कहा कि दुनिया में जितने आदम के बेटे हैं अल्लाह के नबी के बेसत के बाद से, वो सब किसकी उम्मत हैं, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत है। वक्त है इस उम्मत में, इस मुल्क में गैर मुस्लिमों का दिल जीतें अपने अखलाक से। कोई भी ज़रूरतमंद नज़र आए गैर मजहब व मसलक के, करोना के वक्त में हमने जैसे लोगों का दिल जीता वैसे लोगों के दिल जीतो। और इस वक्त में करने का काम यह है कि हम हर मुसलमान भाई साथ अच्छे अंदाज से बात करें। अल्लाह ने खुद कहा वकूलु लिन्नासि हुस्ना, लोगों से अच्छी बात करो। मामून के पास एक आदमी आया, आखिरी बार आगे जोर जोर से बात करने लगा। मामून ने एक ही जुमला कहा, उलमा इससे बड़ा मैदा उठा सकते, बोले मैं फिरौन से बदतर नहीं, तुम मूसा से अफजल नहीं। अल्लाह खुद फिरौन के पास जाते हुए मूसा और हारून से बोलता है जाओ उससे नरम बात करो, हालांकि फिरौन खुदाई का दावा किया था। लिहाजा हमें नरमी से होना, तवाज़ो होना, आजिज़ इंकसारी से होना। और यह भाईचारगी हमारे मुआशरे में कब पनपेगी बोले तो ये मेंबरों से होने वाले खुतबे में भी उसलूब अच्छा होना चाहिए। आप देखो अब्दुल अज़ीम साहब को, अब्दुल हसीब साहब को, ये दोनों भाई माशाल्लाह ऐसे अंदाज से खुतबा देते, हर मसलक का आदमी इनके खुतबे को मुकम्मल तौर पर सुनता है। मैं वो सियासी अंदाज में नहीं जाना चाहता, आप बयान करो मुनकरात के खिलाफ बोलो, मगर आपकी ज़बान में क्या होना, प्यार होना, आपकी ज़बान में ऐसा होना है कि भाईचारे की मुतासीर भी ना हो, इसलाह हो जाए। अल्लाह तबारक व तआला से हमारी दुआ है जो कुछ खैर मैंने कहा सबसे पहले मुझे और आप तमाम लोगों को अमल करने तौफीक अता फरमाए। मैं इस मस्जिद के ज़िम्मेदारों का शुक्रिया अदा करते हुए, आप तमाम लोग भी इल्म दोस्त हैं और उलमा जो ये बात बोलते वो सुनते हैं, अल्लाह ताला आप तमाम लोगों को रब्बानी उलमा से फ़ायदा उठाने तौफीक अता फरमाए। आपके अंदर ये सुनने का जो जज्बा है अल्लाह ताला वैसे ही आपके अंदर हमारे अंदर जो है अमल का जज्बा भी हम सबको पैदा फरमाए। वा आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।